बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ अपडेट पुणी दिग बदलाउची बात्या सित्रांग समुद्र रही बड़ गोटाउची बात्या एबे ओडिशा मुहा बात्या सित्रांग पुणी ओडिशा प्रति बढ़िला विपद ओडिशा रे लैंडफॉल करिवो बात्या सित्रांग केतबळे पश्चिमबंग केतबळे ओडिशा पुणी बदलुची बात्यार गतिपथ आसंता काली ठारू बढ़िबो वर्षार परिमाण आज राति सुधा अवपातरे परिणत हेबो लघुचाप काली बात्या एसबू जिला को अति भीषण वर्षा नहीं सतर्क सूचना प्रबल वर्षा को बहिबो पवन। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुंत आज ताजा खबर तेज यहाँ नहीं कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज वीडियो रे आपण माने जानि परिबे तेज आपण माने जानिबा वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखचंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुआ बेल आइकन को बजाय रखतांतु तेबे घनीभूत हेउची घूर्णिबलय आउ किछि समय परे अवपातरे परिणत हेबो लघुचाप तेबे आज राति सुधा किबा आसंता काली सुधा अवपातरे परिणत हेबो लघुचाप परे बात्या जहाँकि परवर्ती 48 घंटा मध्य आहरी अधिक घनीभूत हो बात्यार रूप नेब बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र तेबे ACMWF GFS NCUM मॉडल आकलन अनुसार 25 तारिख बेलू बात्याटी पश्चिमबंग दीघा केबा बांग्लादेश पथ घाट रे लैंडफॉल करि पारे तेबे जदि यह रिकर्व करे तेबे ओडिशा रे माड़ होई पारे बोली जणा पड़िछे तेबे IMD-GF मॉडल आकलन अनुसार बात्या 28 तारिख सुधा ओडिशा रे लैंडफॉल करिवार संभव रही तेबे सेपटे बात्या नहीं सतर्क रहिबा को 7 जिलार जिलापाल को चिठी लिखिछंती SRC अतिभीषण बात्यार रूप नहीं सित्रांग छुई पारे ओडिशार स्थलभाग 28 तारिख मध्य गोपालपुर बालेश्वर मध्य लैंडफॉल करि पारे IMD-GFS मॉडल आकलन अनुसार घनीभूत हेबा परे गतिपथरे होई पारे परिवर्तन बात्यार तीव्रता केते रहिबो केउठी लैंडफॉल करिवो पवन वेग केते रहिबो केउ दिगरे गति करिवो केउ जिल्ला रे प्रभाव पड़िबो फनी बात्यार गति पथरे आसिले अधिक घातक हेबो कि एने खूब शीघ्र स्पष्ट करिवो आंचलिक पाणीपाग केन्द्र तेबे आउ किछि समय पर स्पष्ट हेबा नै सूचना मिलुछि सेपटे लघुचाप पर अशांत हेबो समुद्र उपकूल अंचल रे झड़ वर्षा सह घंटाप्रति 70-80 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबो झटका पवन 80 ରୁ 100 टपी पारे तेबे लघुचाप घनीभूत होई 23 तारिख सुधा अवपात सृष्टि हेबो गभीर समुद्र रे बात्या देखाइबो कराल रूप एथिपई आज राति सुधा गभीर समुद्र को जाइथिबा मत्स्यजीवी को फेरी आसिबा को परामर्श दिया जाइछे तेबे आसंता काली ठारू 28 तारिख पर्यंत ओडिशा उपकूल पई बेस गुरुत्वपूर्ण समय बात्याटी अति भीषण रूप नेबा पई पाग अनुकूल रहिछे एभଳି हेले उपकूल ओडिशा सह संलग्न जिल्ला रे घंटाप्रति 140 ରୁ 160 किलोमीटर बेगरे बहिबो पवन तेबे आज राति सुधा यह अवपातर रूप नेबा परे बात्यार रूप नेब एने अंतर्जातीय पाणीपाग विज्ञानी जासन निकोल्स आकलन करिसंती यार प्रभाव ओडिशा पश्चिमबंग एवं बांग्लादेश रे पड़िबो सेपटे बात्या नहीं आकलन परे उपकूलवर्ती 7 जिला गंजाम पुरी खोर्धा जगतसिंहपुर भद्रक केन्द्रापड़ा एवं बालेश्वर जिलापाल को सतर्क रहबाकू निर्देश दैछंती SRC आवश्यक पदक्षेप नेबा पई लोकन को सचेतन रहबाकू चिठी उल्लेख रहिछे तबे कालिठू बदल जिवो पाग हठात मारी आसीबो वर्षा पवन अंधार होई जिवो आकाश तबे एथरा बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बात्या को नहीं अपडेट तेज आग को नुआ अपडेट पर आम चैनल सहित जोड़ी रुहतु तो फ्रेंड्स पुणी देखा आउ एक नुआ भिडियो से पर्यंत मु रही जय जगन्नाथ।